ये आपने देखा कितनी बुरी तरीके से आवाज़ कर रही है, साउंड कर रही है। ये हमारे पास ओनेडा का टॉप लोड 6.2 kg का मशीन है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, गियर बॉक्स है। ये देखिए इसका व्हील बिल्कुल जाम हो चुका है, मैं हाथ से घुमा रहा हूँ, घूम ही नहीं रहा है। इस वीडियो में हम इसके गियर बॉक्स को चेंज करेंगे। मैंने इसका व्हील निकाल लिया है और इसके ऊपर का कैप भी रिमूव कर लिया है। मैं इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ आपको, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी गियर बॉक्स चेंजिंग में, टॉप लोड में अगर आप चेंज करेंगे तो सारा एक ही फंक्शन होता है चेंज करने का। अगर आप स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो सारा आपकी समझ में आ जाएगा। डिस्क्रिप्शन और आई बटन में वीडियो है, इससे पहले मैंने गियर बॉक्स रिमूव कर रखा है। ये देखिए मैंने इसका ड्रम रिमूव कर लिया कैबिनेट से इसके, और ये देख सकते हैं आप। अब मैं इसका आपको गियर बॉक्स दिखाऊंगा खोल के। ये देख सकते कितना ज़्यादा गंदगी है इसके अंदर, और ये मैंने ड्रम को उल्टा कर लिया। और ये देखिए ये मोटर होता है इसका, ये देखिए घूम ही नहीं रहा है वॉश पे। स्पिन पे साउंड बेकार कर रहा है और वॉश पे बिल्कुल नहीं घूम रहा है। ये देखिए बिल्कुल जाम हो चुका है। ये जो आप मेरा हाथ देख रहे हैं ना, ये होता है हमारा गियर बॉक्स। ये पुली है इसकी। अब हम इसको निकालेंगे, निकालने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसा दिखता है। वायरिंग वगैरह सारा A to Z फंक्शन मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है। LG, वर्लपूल, टॉप लोड वॉशिंग मशीन गियर बॉक्स कैसे रिमूव किया जाता है, वो सब सेम प्रोसेस होता है टॉप लोड और इसका। अगर आपकी वॉशिंग मशीन में साउंड आ रहा है स्पिनिंग पे और वॉश प्रॉपर नहीं हो रहा है, वॉश का व्हील जाम हो चुका है, तो आपका गियर बॉक्स खराब है। तो सिंपल आप इसको चेंज कर लीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।